भाई साहब, आप देख रहे हैं ग्राम बसा का नज़ारा, जो कि एक नाला झोरा, इसको झोरा बोलते हैं, जो बड़ी खतरनाक बेस रूपा में आ चुका है। देख सकते हैं आप इसका नज़ारा। पूरा गांव इस समय खतरे में है हमारा। भाई चारों तरफ पानी हमारे घर मकान के। ये बहुत ही खतरनाक नज़ारा है। लोग देखने के लिए, पूरा गांव देखने के लिए आ चुका है। बारिश रुकने का नाम नहीं ले रही। बहुत ही ज़्यादा खतरा है।